मैं बयान करने जा रहा हूँ इमाम जमाना के जहूर से पहले की इमाम जाफर साल इर्शाद फरमाते हैं एक दिन रसूल खुदा जन्तल्बकी में थे मोलाए कायन ने घर से उनका पता किया तो बताया गया कि वो बक् की तरफ गए हैं ये सुनकर आप रसोल खुदा सल्लल्लाहु सल्ह वसल्लम के पीछे वहाँ पहुँच गए आप रसालत मब सल्हसम को सलाम किया तो उन्होंने आप सलाम को बैठने का कहा और अपने दाएँ तरफ बैठा दिया फिर जनाब जाफ़र तैयार खान अक्तस पे हुए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूछा तो जवाब मिला कि आ, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकी की तरफ गए है चनाचा वो भी वहाँ पहुँच गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अपने बाएं तरफ बिठा लिया फिर हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मतलब ने आप वसल्लम के मतलब पूछा तो उन्हें भी बताया गया कि आप बकी की तरफ गए हैं

मैं आपको बिशारत ना दूं मौला ने अर्ज़ की क्यों नहीं रसुल खुदा सल्लल्लाहु सल्ह वसल्लम ने फरमाया अभी जब्रीन अमीन मेरे पास मौजूद थे उन्होंने मुझे ख़बर दी है कि जो कायम आखिरी ज़माने में खरूज करेंगे और ज़मीन को यूं अदलो इंसाफ से भर देंगे जैसे वो जुल्मों ज़ोर से भर चुकी होगी और आपकी जरूरीत से और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद से होंगे उस पर अमीरम्न अलैहिस्सलाम ने फरमाया रसूल हमें खुदा की तरफ से जो भी भलाई नसीब हुई है वो आपके हाथों थी फिर दो आलम ने हज़रत जाफर तैयार की तरफ देखा और फरमाया क्या अब भी बिछारत ना दूँ उन्होंने अर्ज़ की क्यों नहीं अह के रसूल फरमाया कुछ देर पहले हजरत जबर मेरे पास आए और मुझे खबर दी कि जो शख्स कायम आल मोहम्मद के हाथ में अलम देगा और आप की जरूरियत से होगा जानते हो वो कौन है उन्होंने कहा नहीं मेरे इल्म में नहीं तो रसूल खुदा ने फरमाया उसका चेहरा चांदी के दिनार की माने सफेद होगा उसके दांत कंगी के दांतों की तरह बराबर और तलवार चिंगारियां निकालने की आँख जैसी होंगी वो खौफ हराज़ के आलम में पहाड़ लश्कर में दाखिल होगा मगर सरदार बनकर निकलेंगे हज़रत अलैहिस्सलाम और हज़रत अलैहिस्सलाम उनके गिर्द हिसार बनाए हुए होंगे उसके बाद अलैहिस्सलाम ने जनाब आपास की तरफ देखा और फरमाया क्या मैं आपको वो खबर न सुनाऊँ जो जबराईलम ने मुझ तक पहुँचाई है उन्होंने कहा हाँ ज़रूर सुनाइए रसोल खुदा सल्लल्लाहु वसल्लम ने फरमाया जबराल ने मुझे खबर दी है कि आप सल्लल्लाहु वसल्लम की औलाद को बनी आबाद की वजह से सख्त हालात का सामना होगा ये सुनकर उन्होंने कहा यार रसोल्ला बेहतर नहीं कि मैं अपनी औरतों के पास ना जाया करूँ आप ने फरमाया ये जो कुछ होने वाला है खुदा उसका फैसला कर चुका है